हेलो गाइस, यहाँ पे हम लोग घर से निकल गए हैं और ये गांव के रास्ते जा रहे हैं। कितना अच्छा व्यू है यहाँ पे। फाइनली हम लोग गोरखपुर पहुँच गए हैं और मेडिकल कॉलेज की तरफ जा रहे हैं। मेडिकल कॉलेज में उसको दिखाना है एंड दिखा लिया। डॉक्टर ने कुछ मेडिसिन दिया है, 15 डेज़ के बाद बुलाया। बोला कि टेंशन की कोई बात नहीं है, रिकवर हो जाएगा। और ये रेस्ट कर रहा है क्योंकि उसको गाड़ी में बहुत दिक्कत होता है। ये सारा उसका मेडिसिन है। थैंक यू।